एक चिड़िया थी जो रोज दाना चुनने के लिए अपने बच्चों को घोंसले में छोड़कर दूर जंगलों के पास बस्तियों में जाया करती थी। एक दिन किसी घोड़े पर उसने चने का दाना पाया। वह उसे लेकर चक्की। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। मैं दरने को ले गई, दाल दरते कोशिश की, लेकिन वह सफल नहीं हो सकी। चिड़िया बढ़ई के पास गई और उसने कुछ और काम कर रहा था, इसीलिए उसने ध्यान नहीं दिया। चिड़िया ने उससे बहुत मिन्नत की और उससे क्या कहा,